हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी ने पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के बारे में तो जरूर सुना होगा, लेकिन क्या आपने कभी सुना है हस्बैंड और वाइफ वॉल्केनोज के बारे में? बिल्कुल, आज मैं बताने वाला हूं ये हस्बैंड और वाइफ वॉल्केनोज हैं, ये विश्व में कहां अवस्थित है। तो हम बात कर रहे हैं विश्व के सबसे बड़े विशालतम द्वीप समूह की, और ये द्वीप समूह एक देश के नाम से जाना जाता है। इस देश का नाम है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया का एक द्वीप जिसका नाम है फ्लोरेस आइलैंड, और इस फ्लोरेस आइलैंड में अवस्थित हैं दो महत्वपूर्ण ज्वालामुखी जिन्हें हस्बैंड और वाइफ वॉल्केनोज के नाम से जाना जाता है। जो हस्बैंड वॉल्केनो है उसका नाम है माउंट लेवोटोबी लाकी लाकी, और जो वाइफ वॉल्केनो है उसका नाम है माउंट लेवोटोबी पेराम पुआन। बिल्कुल, तो अब आपको कमेंट बॉक्स में ये लिखकर बताना है कि उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा जो सक्रिय ज्वालामुखी है उसका नाम क्या है। जुड़े रहिए उत्कर्ष ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के साथ।